Good morning. I am Narendra Kumar Ahuja. I am a master trainer and subject matter expert with Electronic Sector Skill Council of India and NSDC. I am also a jury member with them for RC projects for India 2020-21. I hope you recall that in my last video, I had taken up the linear equations in two variables. And in this video, I am going to talk about quadratic equations. So let's begin. Because we are into very crucial times, which is post-COVID-19. So being educated person, it becomes our duty. Of course, not only of the educated person, but also all the people living in India to follow the guidelines issued by the government of India and also by their respective state governments or the local governments. Local self-government, municipal bodies, etc. So the very first and important point is that you have to keep social distancing. Because the virus travels, supposing somebody is sneezing, then the droplets can travel 3 to 4 feet, 5 feet, 6 feet. So try to be away from people when you are in a crowd. Wash your hands with soap for at least 20 seconds. This is important because if you wash it properly for 20 seconds, then the virus gets killed. And do wash your hands for say many times in a day. Use hand gloves wherever required. Avoid going out because you are not having any schools, at least the schools are not being opened presently for quite some time. So avoid going out. And if you do have to go out, then put on goggles or specs. Sanitize your hands. And when you do go out, then use face mask. Use hand gloves wherever you need, as I already said. Take care of kids and the elderly. And very important thing, do not spit in public places. It's important, especially in India, where when many people have a habit of eating paan or gutkha and then spitting in the open. This can cause a problem for other people. So garbage only in designated and covered dustbins. Keep your house and neighborhood clean. And one important thing, many times it is observed that the elders do not follow the guidelines while the kids do. So if it is happening in your house, then please tell your elders, your parents, your grandparents, others to follow the guidelines. So from NM Vidya, we present the quadratic equations. As I just told you in my last video, I had covered linear equation in two variables. I do hope it was useful for you. In this today's video, I'm going to talk about quadratic equations as per syllabus of CBSE class 10. But I'm sure it will be useful for those also who are in plus 2 or BSc diploma or MSc and BTech. And also those who are aspiring for competitive examination, because in competitive examinations also there are some questions which are based on quadratic equations. For example,
questions on age or speed in this sense. You'll see later in this video such type of questions, and those types of questions can be solved using quadratic equations. Now, quadratic equation solution, we find that there are different methods of solving quadratic equations. So here I'll be covering only one part. I call it part one, and we start with the definitions. First of all, polynomial. Polynomial is an expression like a1 x to the power n plus a2 x to the power n minus 1 plus a3 x to the power n minus 2 plus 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 an. If we have an expression like that, then it is a polynomial where one or more of a1, a2, etc. are not zero, and it's having n terms. Now, supposing we have an expression like 2x plus 5. This is a linear polynomial. In this, power of x is 1. We have the expression 2x. And here the power of x is 1. Power is also called degree. Now, a quadratic equation is that in which degree of the highest term is 2. So here the highest term is 2x, and it the power of this x is 1. So this is not a quadratic equation. Quadrature means square. Standard form of quadratic equation is ax square plus bx plus c is equal to 0, where a, b and c are real numbers and not a is not equal to 0. Any equation of the form px is equal to 0 is a quadratic equation. Like this equation, ax square plus bx plus c is 0 is a quadratic equation. It is of the form of px is equal to 0. And when the terms of this equation are written in descending order of degree, descending means going down, say from left side, this is x square, then next power will be, here the power is 2, and then next the power will be x power 1. So it becomes bx. And next the power will be x to the power 0, which means there is no variable here, it will be a constant term. So when we write like this, ax square plus bx plus c is equal to 0, then it becomes a standard quadratic equation. Sorry for the video interruption. Supposing we take another example, 2x square plus 5x plus 2. This is a polynomial. Now here, the degree of the highest term is 2. X square, power of x is 2. So this is a quadratic polynomial because the highest term is having a degree of 2. But supposing we have an equation 2x, we have a polynomial 2x cube minus x square plus 15x minus 30. It is a cubic polynomial. Cubic means power is 3. So here x power is 3. So this is a cubic polynomial, it is not quadratic. Please note that this is a polynomial as long as this one is a polynomial as long as we are not equating it with 0. You'll see in next slide the definition of equation. If we have a polynomial 2x square minus 8x plus 6, now it is a polynomial. When we write it as 2x square minus 8x plus 6 is equal to 0, then it becomes a quadratic equation.
Equation means you are equating two things, like you do in a balance. So here also there is a balance. One is left hand side and one is the right hand side. On left hand side, you have some part of the equation, and on right hand side you have zero. And you, when you are equating them, then you get a quadratic equation. And when you solve that equation, you get the value of the variable x, which will satisfy this equation. Roots are zero. Like you have the equation px is equal to zero, then roots of this equation are called zero or root. Now let's take the example 2x square minus 8x plus 6 is equal to zero. So here I've solved it also and found out the roots. Later in the next slides you will see how to find the roots. So here I have split the terms and we get x minus 3, 2x minus 2 is equal to 0, or x is equal to 3 and x is equal to 1. So these are the roots and zeros of this equation, which is a quadratic equation. Now we'll see, we'll study certain equations like x square plus 5x plus 6 is 0. Here, this is the highest term, its power is 2. So it clearly is a quadratic equation. It is quadratic. We have another equation, 3x square plus 11x plus 10 is equal to 0. Here, the variable is x square and the highest term, the degree is 2. And you know, in a quadratic equation, the highest term has the degree 2. So this also is a quadratic equation. The next one is 5x cubed plus 2x squared minus 20x minus 8 is equal to 0. Here, the degree of x is 3. So it is a cubic polynomial. It is not quadratic. In next, we have got 2x squared plus 11x is equal to 2x squared plus 22. Here on left hand side and right hand side, both we have got 2x squared. So 2x squared gets cancelled. And we are left with 11x is equal to 22, or 11x minus 22 is equal to 0. But this is not a quadratic equation because 11x minus 22, here the variable x is having power of 1. So it is not a quadratic equation. Now we move to the next slide. I told you that there are several methods of solving quadratic equations. Okay, I just recollected. Somebody had told me that I should be using mixed language. So, mix of Hindi and English. So, किसी भी quadratic equation को solve करने के कई methods हैं.
एक मेथड है फैक्टराइजेशन, एक मेथड है कंप्लीटिंग द स्क्वायर्स और एक मेथड है क्वाड्रेटिक फॉर्मूला। अब हम बाद में देखेंगे कि और आने वाली स्लाइड्स में और दूसरे पार्ट्स में, जैसे इस पार्ट में जो हम फैक्टराइजेशन देखेंगे, बाकी दूसरे पार्ट्स में हम देखेंगे कंप्लीटिंग स्क्वायर, क्वाड्रेटिक फॉर्मूला। लेकिन इस बात का आप ध्यान रखिए कि आपको टेस्ट पेपर में क्लियरली हो सकता है ये भी लिखा हुआ दिया जाए कि सॉल्व द फॉलोइंग इक्वेशन बाय फैक्टराइजेशन और बाय कंप्लीटिंग स्क्वायर और बाय क्वाड्रेटिक फॉर्मूला। तो आपको जिस तरीके से इंस्ट्रक्शन मिलेगी आपको उसको जरूर फॉलो करना है, नंबर वन। और नंबर टू, अगर इंस्ट्रक्शन नहीं दी हुई है तब आपके हाथ आपके पास ये ऑप्शन है कि आप जो आपको सिंपलेस्ट लग रहा है, जो जिसमें आपका टाइम कम लग रहा है, जो आप इजी मेथड से कर सकते हो, आप वो मेथड यूज करके उसके रूट्स निकालो। कुछ केसेस में आप ये भी देखोगे कि वो रूट्स निकालने फैक्टराइजेशन और कंप्लीटिंग स्क्वायर से इतने आसान नहीं है, तब आपको क्वाड्रेटिक फॉर्मूला यूज करना पड़ता है। तो आप बाद के पार्ट्स में देखेंगे। अब जब हम एक फैक्टराइजेशन का मेथड यूज करेंगे क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व करने के लिए, तो हम देखते हैं कि उसके स्टेप्स क्या होने चाहिए। तो पहला स्टेप ये होगा कि आप इक्वेशन को स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखेंगे। स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखने का मतलब ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी की फॉर्म में लिखेंगे। हो सकता है आपको इक्वेशन ऐसे दी जाए, बी एक्स प्लस ए एक्स स्क्वायर प्लस सी इज इक्वल टू जीरो। अब आपको किस फॉर्म में लिखना है, ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी इज इक्वल टू जीरो। तो ये हुआ आपका स्टेप नंबर वन। फिर स्टेप नंबर टू क्या है कि आप इसमें आप मालूम करेंगे कि एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या है। तो यहां पर एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट है ए, तो हाईएस्ट टर्म का कोएफिशिएंट ए। मिडिल टर्म क्या है, यहां पर मिडिल टर्म आपकी है डी, तो प्लस बी भी कह सकते हैं, लेकिन प्लस वाला साइन तो हम नॉर्मली को छोड़ देते हैं, क्लियरली ये बोलते हैं बी, बी मीन्स प्लस बी। अगर यहां पर माइनस बी लिखा होता तो हम बोलते हैं कि इट इज माइनस बी और कॉन्स्टेंट टर्म है सी। अब हमको नेक्स्ट क्या है, हमको मिडिल टर्म को स्प्लिट करना है। मिडिल टर्म है बी, बी को इस तरीके से स्प्लिट करना है कि उसके जो दो स्प्लिट किए हुए पार्ट्स हैं उनका सम यानी कि टोटल बी के बराबर आए और उनका प्रोडक्ट ए इंटू सी के बराबर आए। और ये आप अभी देखेंगे, वही यहां पर हमने लिखा है। अब इसको आप नेक्स्ट स्लाइड में हम आपको दिखाएंगे। बीच बीच में वीडियो स्टॉप हो रही है, ध्यान रखिएगा। अब हमारे पास फैक्टराइजेशन बाय फैक्टराइजेशन का मेथड से सॉल्व करना है 5x square minus 3x minus 2 is equal to 0। ये उसी फॉर्म की इक्वेशन है, ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी इज जीरो। तो अब हम यहां सबसे पहले क्या देखेंगे, ये स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखी हुई है इसलिए इसमें हमें कोई प्रॉब्लम नहीं। अब इसमें ए क्या है, ए इज 5 और सी क्या है, सी इज माइनस 2। इनका दोनों का प्रोडक्ट कितना हो गया, 5 इंटू माइनस 2 इक्वल्स माइनस 10। और मिडिल टर्म क्या है, मिडिल टर्म है माइनस 3। अब माइनस 3 को हमने इस तरीके से स्प्लिट करना है कि
वो दो टर्म्स में ऐसे इसको बांटना है कि उन दोनों टर्म्स का जो जोड़ है वो माइनस थ्री आए, उनका प्रोडक्ट माइनस टेन आए। बांटने का मेथड मैं आपको फिर बताता हूं कैसे होता है। मान लीजिए आपको अभी ये माइनस का है, मान लीजिए आपको टेन, आप एग्जांपल लीजिए, मान लीजिए आपको बस टेन रुपीज को अगर आपने बांटना है दो लोगों में, तो मान लीजिए आप एक को देते हो थ्री तो दूसरे को देते हो सेवन, या एक को देते हैं टू दूसरे को देते हैं एट, या एक को देते हैं नाइन दूसरे को देते हैं वन, तो ये हो गया बांटना। लेकिन यहां पर एक एडिशनल कंडीशन और है कि जो बांटने वाले जो दोनों टर्म्स हैं इनका सम इतना होना चाहिए और इनका प्रोडक्ट, इनका आपस का प्रोडक्ट उतना ही होना चाहिए जितना के हाईएस्ट टर्म का कोएफिशिएंट और कांस्टेंट का प्रोडक्ट है। तो यहां पर सम है माइनस थ्री और इनका प्रोडक्ट है माइनस टेन। तो अब देखिए, अब हम पहले क्या करेंगे, जो माइनस टेन है इसमें टेन का हम फैक्टराइजेशन करेंगे। टेन के क्या फैक्टर्स आएंगे, टू एंड फाइव। अब इसके आगे फैक्टर नहीं हो सकते, टू भी प्राइम नंबर है और फाइव भी प्राइम नंबर है, सो देर कैन नॉट बी एनी फर्दर फैक्टर्स, सो टू फाइव एंड वन। अब हमें इन दोनों को यूज करके ऐसे यूज करना है कि सम आए माइनस थ्री। तो इसका मतलब इसमें से किसी एक को हम टू और प्लस टू और प्लस फाइव लेते हैं, मान लीजिए टू प्लस फाइव तो वो तो हो जाता है सेवन, प्लस सेवन तो वो हम यूज नहीं कर सकते। अब मान लीजिए हम लेते हैं माइनस टू एंड प्लस फाइव, अब इनका सम कितना हो जाएगा, प्लस थ्री यानी थ्री, और प्रोडक्ट हो जाएगा माइनस टेन। तो प्रोडक्ट तो ठीक हो गया लेकिन सम जो है थ्री आ रहा है, जबकि सम हमें चाहिए माइनस थ्री। तो इसलिए हम इसको क्या करेंगे, हम इसको रिवर्स कर लेंगे, इसको हम कर लेंगे प्लस टू और इसको हम कर लेंगे माइनस फाइव। अब इसका सम हो गया माइनस थ्री, सम कितना हो गया माइनस थ्री, और प्रोडक्ट कितना हो गया माइनस टेन। तो जो हमने दो फैक्टर्स, अब जो हमने दो टर्म्स में स्प्लिट करना है इसको, वो हमें करना है टू एंड माइनस फाइव में। तो इसलिए हमने इसको लिखा फाइव एक्स स्क्वायर माइनस फाइव एक्स प्लस टू एक्स, माइनस टू इज इक्वल टू जीरो। यह आ गया माइनस फाइव एंड प्लस टू, जैसे हमने लिया था माइनस फाइव एक्स प्लस टू एक्स, तो मिडिल टर्म अब क्या बन गई माइनस थ्री एक्स, और इसका प्रोडक्ट कितना हो गया माइनस फाइव इंटू प्लस टू, कितना हो गया माइनस टेन। तो ये 5 इंटू माइनस टू माइनस टेन। तो इसलिए अब हमने यहां पर, अब हमने क्या किया, अभी हम इसको कई बार हमें इक्वेशन को रीअरेंज करना पड़ता है जिससे कि हम कॉमन ले पाए। यहां पर ऑलरेडी प्रॉपर तरीके से लिखी हुई इक्वेशन, तो हम इसको लिखेंगे 5x स्क्वायर माइनस 5x प्लस 2x माइनस 2। अब इसको हमने 5x स्क्वायर माइनस 5x जब लिखा तो इसमें से 5x हमने कॉमन लिया, 5x को कॉमन लिया, हम दो टर्म ले रहे हैं अभी, 5x स्क्वायर माइनस 5x को लेंगे, इसमें 5x को हमने कॉमन ले लिया और विद इन ब्रैकेट हमने लिखा x माइनस 1। अब अगर आप देखिए इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा 5x स्क्वायर माइनस 5x जो कि ये। अब इसके बाद हमने क्या किया, यहाँ x माइनस 1 आया हमारे पास। अब इसके बाद हमने लिखा ये बच गई अब 2x माइनस 2, तो इसको लिखा हमने 2, कॉमन ले लिया 2 और यहां पर विद इन ब्रैकेट आ गया x माइनस 1।
तो हमने इस इक्वेशन को इस तरीके से लिखा, 5x into x minus 1 plus 2 into x minus 1 is 0. अब इसमें देखिए x minus 1 दोनों में कॉमन आ रहा है, x minus 1 दोनों में कॉमन है, तो हमने x minus 1 को कॉमन ले लिया. और जब आप x minus 1 को कॉमन ले लेंगे तो विद इन ब्रैकेट क्या रह जाएगा, ये रह गया 5x plus 2. x minus 1 को पहले आप 5x से मल्टीप्लाई करके देखिए, वही टर्म आ जाएगी, ये 5x into x minus 1, और इसके बाद आप करेंगे प्लस 2. अब जब आप इस इक्वेशन को खोलते हैं तो देखिए x से मल्टीप्लाई करेंगे तो x into 5x is, और फिर x into 5x प्लस 2x और माइनस 1 into 5x माइनस 2, तो ये आपके पास वही चीज आ जाएगी. तो यहां पर हमारे पास x minus 1 कॉमन लेने के बाद ये बचा 5x प्लस 2, दिस इज इक्वल टू 0. अब इससे हमें क्या मिलेगा, x माइनस 1 इज इक्वल टू 0, रूट ये नहीं है, तो x इज इक्वल टू 1, x इज इक्वल टू 1, और दूसरा क्या है, x इज इक्वल टू माइनस 2/5, दो रूट आ गए, x इज इक्वल टू 1 एंड x इज इक्वल टू माइनस 2/5. अब इसको आप इस वैल्यू को इसमें डाल के आप चेक कर सकते हैं कि ये आपके इक्वेशन को सेटिस्फाई करता है या नहीं करता है. फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पर x इज 1 डालता हूँ, ये आएगा 5 इंटू 1 स्क्वायर विच मीन्स 1 माइनस 3 इंटू 1 माइनस 2 इज इक्वल टू 0, विच मीन्स 5 माइनस 5 इक्वल टू 0. कई बार आपको इन वैल्यूज को क्रॉस वेरीफाई करना चाहिए, क्योंकि कई बार आपको दो वैल्यूज मिलेंगी, उन दो वैल्यूज में से आप ये चेक करोगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि हो सकता है एक ही वैल्यू इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रही है, या कुछ इक्वेशन में आपको ऐसा मिलेगा कि एक वैल्यू निगेटिव आ रही है, फॉर एग्जाम्पल स्पीड में या डायमेंशन में. तो हम ये बोलते हैं कि हम उस वैल्यू को छोड़ देंगे, क्योंकि स्पीड निगेटिव नहीं हो सकती है, डायमेंशन निगेटिव नहीं हो सकती. अब अगर हम यहाँ पर माइनस 2/5 वैल्यू लेते हैं तो यह आएगा 5 इंटू एक्स स्क्वायर इज 2/5, इट मीन्स 4/25. माइनस 3 इंटू माइनस 2/5 इट शुड बी इक्वल टू 0. सो हियर इट बिकम्स 4/5 प्लस 6/5 एंड हियर आई हैड लेफ्ट माइनस 2, यू हैव टू आल्सो राइट माइनस 2. सो 4/5 प्लस 6/5 माइनस 2 इक्वल्स 0. नाउ दिस इज 4/5 प्लस 6/5 इज 10/5. सो 10/5 माइनस 2 इज 0. 10/5 इज 2. सो 2 माइनस 2 इज 0. सो लेफ्ट हैंड साइड इक्वल टू राइट हैंड साइड, बोथ रूट्स आर ओके. सो आई नाउ मूव टू द नेक्स्ट स्लाइड एंड द नेक्स्ट क्वेश्चन.
in this particular question, you should have also seen that here I could immediately find out that there was something wrong here, which I had deliberately done. मैंने खुद इसको deliberately रखा था ऐसे, जैसे मैं आपको ये बता पाऊं कि अगर हम कोई गलती कर रहे हैं तो हमें immediately मालूम पड़ जाए. तो मुझे एकदम नजर आ गया कि मैंने यहाँ पर ये गलती की है. x माइनस वन इक्वल टू जीरो लिखना था, मैंने x माइनस वन लिख दिया और x इक्वल टू माइनस 2.5 ये ठीक लिख दिया. और ऐसे लिखा रूट्स आर x माइनस वन x इक्वल माइनस 2.5, जबकि रूट्स क्या थे, x इज वन एंड x इक्वल टू माइनस 2.5. तो हमें क्रॉस वेरीफाई करके भी एकदम मालूम पड़ जाता है कि हम ठीक जा रहे हैं या नहीं जा रहे हैं. अब हम नेक्स्ट स्लाइड पर जाएंगे. नेक्स्ट क्वेश्चन है रूट थ्री एक्स स्क्वायर प्लस टेन एक्स प्लस सेवन रूट थ्री इज इक्वल टू जीरो. इसका सॉल्यूशन क्या आएगा? रूट थ्री एक्स स्क्वायर प्लस टेन एक्स प्लस सेवन रूट थ्री जीरो, ये ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी टाइप की वही इक्वेशन है. तो इसमें इक्वेशन हमें ठीक तरीके से मिली हुई है, इसमें प्रॉब्लम नहीं है. इसमें ए क्या है? ए इज रूट थ्री. बी क्या है? बी इज 10 और सी कितना है? सी इज 7√3. अब हमारे पास मिडिल टर्म है 10 और ए और सी का प्रोडक्ट कितना है? रूट थ्री इंटू सेवन रूट थ्री डेट इज 21. प्रोडक्ट कितना आ गया? रूट थ्री इंटू सेवन रूट थ्री यानी कि 21. तो पहले तो हम 21 के फैक्टर्स बना के देखते हैं, 21 के क्या फैक्टर्स आएंगे. कई बार तो आपको इमीडिएटली ऐसा करने की जरूरत नहीं, इमीडिएटली आपको मालूम पड़ जाएगा, लेकिन आपको मेथड आना चाहिए. इसलिए आपको मेथड करके बता रहा हूँ. यहाँ पर आपका दो ही फैक्टर आएंगे, दोनों प्राइम है, प्राइम नंबर्स 3 एंड 7 एंड यस 1. 3 इंटू 7 टू 1 ये इनके फैक्टर्स आ रहे हैं. तो यानी कि हमें 10 को दो टर्म्स में स्प्लिट करना है सो दैट उसका सम आए 10 और प्रोडक्ट आए 21. तो यहाँ तो क्लियरली 7 और 3 इसके टर्म्स आ रहे हैं और इसके फैक्टर्स आ रहे हैं. तो हम इसको इस तरीके से स्प्लिट करेंगे 10 को 7 और 3 में. तो इनका प्लस आ जाएगा 10, सो इट बिकम 7x प्लस 3x और इनका प्रोडक्ट आ जाएगा 21. तो यहाँ पर हम इस तरीके से स्प्लिट कर रहे हैं 7x प्लस 3x और इनका प्रोडक्ट 7√3 21. तो टर्म्स ऐसे आ गई, रूट थ्री एक्स स्क्वायर प्लस 7x प्लस 3x प्लस 7√3. अब देखिए यहाँ पर मेरे को टर्म्स को रीअरेंज करना चाहिए क्योंकि इसमें से मुझे कॉमन देखना है. रूट थ्री एक्स स्क्वायर और 7x में कॉमन नहीं मिल रहा है मेरे को, लेकिन रूट थ्री एक्स स्क्वायर और 3x में कॉमन मिल रहा है और 7x और 7√3 में कॉमन मिल रहा है. इसलिए मैं टर्म्स को ये 3x को इधर लिख लूंगा, रीअरेंज कर लूंगा और 7x को इधर लिख लूंगा. आपको मालूम है कि अलजेब्रा में हम इसको कर सकते हैं, यू नो द प्रॉपर्टीज. सो आई डू इट लाइक दिस, अंडर रूट 3x स्क्वायर प्लस 3x प्लस 7x प्लस 7√3 इज इक्वल टू जीरो. अभी इसमें से इनमें मेरे को रूट थ्री कॉमन मिल रहा है तो रूट थ्री एक्स भी कॉमन मिल रहा है. तो रूट थ्री एक्स हमने आउटसाइड ब्रैकेट ले लिया और विद इन ब्रैकेट हमने रखा एक्स प्लस रूट थ्री. अब अगर आप ये मल्टीप्लाई करोगे तो आपको यही मिलेगा, रूट थ्री एक्स स्क्वायर प्लस थ्री रूट थ्री इंटू रूट थ्री थ्री एक्स. अब नेक्स्ट में हमने क्या किया, नेक्स्ट इसमें इन दो टर्म्स में हमने 7 कॉमन लिया तो विद इन ब्रैकेट क्या आ गया, x प्लस रूट थ्री. तो अगर आप ब्रैकेट खोलेंगे तो क्या मिलेगा, 7 इंटू एक्स 7x प्लस 7 इंटू रूट थ्री 7√3.
अब इसके बाद मेरे पास x प्लस रूट थ्री कॉमन आया, तो x प्लस रूट थ्री को मैंने ब्रैकेट के बाहर ले लिया और विद इन ब्रैकेट क्या आ गया फिर रूट थ्री एक्स प्लस सेवन। अब इससे मुझे क्या क्या मिल गया, x इज इक्वल टू माइनस रूट थ्री, एक्स प्लस रूट थ्री इज इक्वल टू जीरो, एक्स प्लस रूट थ्री इक्वल्स जीरो, सो x इज इक्वल टू माइनस रूट थ्री। सेकेंड क्या मिला, रूट थ्री एक्स प्लस सेवन इज इक्वल टू जीरो, सो x इज इक्वल टू माइनस सेवन अपॉन रूट थ्री। सो दीज आर द टू रूट्स, आई लीव इट टू यू टू चेक द आंसर, क्रॉस चेक योर आंसर्स एंड फाइंड आउट whether these are okay. And if you find them okay, then in a video give the comments so that I can also see that you have done the exercise yourself. मैं आपको ये भी बता दूं यहीं पर ही कि आपको ये सारी एक्सरसाइज जो है, जो भी मैं करवा रहा हूँ इसको, यहाँ तो मैं आपको सॉल्यूशन दे रहा हूँ लेकिन आप इसको देख भी लें वीडियो को अच्छी तरह, उसके बाद आप हर क्वेश्चन को खुद सॉल्व करके देखें। हमारा एक कहावत आती है, आप न मरिए स्वर्ग न जाइए, इफ यू वॉन्ट टू गो टू हेवन यू गॉट टू डाई। इस तरीके से अगर आपको साइंस और मैथ में कुछ लर्न करना है, साइंस में, मैथ में, इंजीनियरिंग में, मेडिकल में, तो आपको फॉर्मूले याद करने पड़ते हैं, आपको लिख के देखना पड़ता है और बार बार लिख के देखना पड़ता है, आपको डायग्राम्स ड्रॉ करने पड़ते हैं, ज्योमेट्री में ग्राफ बनाने पड़ते हैं, साइंस में आपको डायग्राम बनाने पड़ते हैं, बायोलॉजी में, जूलॉजी में, बॉटनी में आपको डायग्राम बनाने पड़ते हैं, यहाँ पर मैथ्स में आपको फॉर्मूले याद करने होते हैं, सारे क्वेश्चन आपको लिख के देखने हैं। जितनी बार आप लिख के करेंगे उतनी बार आपको इजी होता चला जाएगा, और इतनी सारी एक्सरसाइज करिए आप, इतना ज्यादा प्रैक्टिस करिए कि एग्जाम आते आते आप बिल्कुल, आपको बहुत इजी हो जाएगा। ये तो कहते हैं ना मक्खन की तरह, तो आप क्वेश्चन को मक्खन की तरह खड़ा कर सॉल्व करते हुए जाएंगे, यू विल फाइंड इट वेरी इजी टू सॉल्व दिस क्वेश्चन। आपको क्वेश्चन को देखते ही पता जाएगा कि इस क्वेश्चन को मेरे को किस तरीके से इजीली करना है, अगर वहां पर इंस्ट्रक्शन नहीं दी है कि आप एक पर्टिकुलर मेथड में करिए, और पर्टिकुलर मेथड दिए तो उसमें भी आपको एक मालूम पड़ जाएगा मैं इसको इक्वेशन कैसे फॉर्म करूँ। सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट दैट यू कीप ऑन प्रैक्टिसिंग एंड प्रैक्टिसिंग, कीप ऑन प्रैक्टिसिंग एंड प्रैक्टिसिंग। आपको मालूम है अगर आप क्रिकेट भी खेलते हैं तो आप एक टॉप क्लास बैट्समैन या एक टॉप क्लास बॉलर नहीं बन सकते जब तक आप रेगुलर प्रैक्टिस नहीं करते। आप सचिन तेंदुलकर या विराट कोहली नहीं बन सकते जब तक आप उसको बार बार प्रैक्टिस नहीं करें। वो लोग भी इस लेवल पर आने के बाद भी रेगुलर प्रैक्टिस करते हैं, और अगर कहीं मिस्टेक कर देते हैं तो उस मिस्टेक को सॉल्व करने के लिए उस पर एक्शन लेते हैं। सो आपको भी वो रेगुलर प्रैक्टिस बहुत इम्पॉर्टेंट है। अभी हम नेक्स्ट स्लाइड पर जाएंगे। अब हम कुछ वर्ड प्रॉब्लम्स ले रहे हैं, वर्ड प्रॉब्लम्स। कुछ तो आपको इक्वेशन दी जाएंगी कि इक्वेशन का, या एमसीक्यू दे दिया जाएगा, एक इक्वेशन दे दी और बताइए इसमें ए बी सी डी फॉर्म में, वो आंसर्स दे देंगे और पूछेंगे कौन सा आंसर ठीक, या कुछ में थोड़ा डिफिकल्ट इक्वेशन होगी तो उसको लॉन्ग क्वेश्चन करके दे देंगे कि इसको आप फैक्टराइजेशन करिए। लेकिन कुछ जगहों पर वर्ड प्रॉब्लम दी जाएगी जैसे मैं आपको पहले बोल रहा था, और इसी टाइप की प्रॉब्लम्स कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी आती है। और जो लोग प्लस टू या
हायर क्लासेस कर रहे हैं उनके लिए भी इस टाइप के क्वेश्चंस बहुत यूजफुल रहते हैं। तो उसमें वर्ड प्रॉब्लम में आपको प्रॉब्लम दी जाएगी, उस प्रॉब्लम से आपको एक पहले जो कंडीशन उसमें दी हुई है उससे उसके बेस पर आपको एक इक्वेशन बनानी और उस इक्वेशन के बेस पर फिर आपका उसका सॉल्यूशन करना। अब अगर यहाँ पे क्वाड्रेटिक है तो देखते हैं, उन्होंने नहीं कहा इसको क्वाड्रेटिक से करो, डिवाइड 50 इनटू टू टर्म्स टू पार्ट्स सो दैट सम ऑफ स्क्वायर्स पार्ट्स इज 1300। अब हम ये देख रहे हैं कि इसको हम क्वाड्रेटिक के मेथड से इक्वेशन फॉर्म के मेथड से इजीली कर सकते हैं, कैसे वो मैं आपको दिखाता हूं। तो हमारे पास 50 इनटू टू पार्ट्स सो दैट सम ऑफ स्क्वायर्स पार्ट्स इज 1300। मान लीजिए आपका 50 रुपीज है तो आपने दो पार्ट्स में डिवाइड करना है, से फॉर एग्जाम्पल 10 एंड 40, लेकिन साथ में कंडीशन और दी है कि उनका सम जो है स्क्वायर्स का वो कैसे हो 1300। तो इसके लिए बेस्ट तरीका क्या है, यहीं पर अलजेब्रा का यूजफुलनेस आती है। हम मान लेते हैं कि एक टर्म जो है, लेट वन टर्म इज इक्वल टू, वन पार्ट इज इक्वल टू एक्स, तो दूसरा पार्ट क्या हो जाएगा, अफकोर्स 50 माइनस एक्स, क्योंकि टोटल तो 50 था ना, 50 को दो पार्ट्स में डिवाइड करना है, तो अगर एक एक्स होगा तो दूसरा 50 माइनस एक्स होगा, अगर एक एक्स 20 है तो दूसरा 50 माइनस 20 30 हो जाएगा। अब दूसरी कंडीशन क्या दी हुई है कि इनके स्क्वायर्स का सम 1300 होना चाहिए, एक्स का स्क्वायर क्या आएगा, एक्स स्क्वायर, हम यहां लिखेंगे एक्स स्क्वायर, 50 माइनस एक्स का स्क्वायर क्या आएगा, 50 माइनस एक्स का होल स्क्वायर, तो यहां लिखेंगे 50 माइनस एक्स होल स्क्वायर। होल स्क्वायर का मतलब यह है कि ये जो पूरा पार्ट 50 माइनस एक्स है इसका स्क्वायर हो रहा है, इसलिए हमें इसको ब्रैकेट में डालना पड़ा। इनका सम कितना है, इनका सम है 1300। अब देखिए हम इक्वेशन फॉर्मेशन की तरफ चल रहे हैं, वर्ड प्रॉब्लम से हम इसको इक्वेशन फॉर्मेशन की डायरेक्शन में जा रहे हैं। अब इसको हम सॉल्व करेंगे, इक्वेशन फॉर्मेशन कैसी आनी चाहिए, ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी इज इक्वल टू जीरो। तो अभी हम पहले इसको ओपन करके देखते हैं, इट मीन्स वी हैव गॉट एक्स स्क्वायर प्लस, अब ये जब ब्रैकेट हम खोलेंगे ये है ए माइनस बी होल स्क्वायर टाइप फॉर्मूला, और आपको फॉर्मूला याद हो, मैंने आपको अभी बताया था कि आपको सारे फॉर्मूले याद होने चाहिए, ये फॉर्मूलाज को तरीका ये होता है कि आप कहीं चार्ट पेपर बनाइए उसके ऊपर लिख के रखिए और इसको रोज आते जाते कहीं पर भी घर में हैं तो घर में कई जगह आप चार्ट पेपर लगा लें, फॉर्मूले लिख लें, इंपॉर्टेंट फॉर्मूले, वो आपको इधर से उधर मूव करते हुए नजर आएगा तो आपको याद रह जाएगा। तो ये आता है ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस 280, इट मीन्स ए स्क्वायर इज 2500 प्लस बी स्क्वायर, देखिए यहां साइन माइनस है लेकिन यहां पर साइन क्या आएगा, प्लस, तो साइन कन्वेंशन बहुत ध्यान रखिएगा, अगर साइन में आपने गलती कर दी तो आपका एंड में आंसर गलत हो जाएगा, और जब एंड में आंसर गलत हो जाएगा, मान लीजिए आप बहुत एक्सपर्ट हैं लेकिन आप ओवर कॉन्फिडेंस में गलती कर गए तो बाद में आप नर्वस हो जाएंगे और आपका बहुत सा टाइम वेस्ट हो जाएगा, और इस एग्जाम में आपको टाइम वेस्ट का चांस है ही नहीं, यू कैन नॉट अफोर्ड टू लूज टाइम। सो 2500 प्लस एक्स स्क्वायर, जो लोग क्रिकेट खेलते हैं या जो लोग और गेम्स खेलते हैं उनको मालूम है एक छोटे से सेकंड का भी एक पार्ट, फॉर एग्जाम्पल कोई एथलीट है, कोई डिस्टेंस रनिंग कर रहा है 100 मीटर 200 मीटर, वहां पर भी कुछ सेकंड्स के पार्ट्स में विन और लूज का फर्क पड़ जाता है, उसने हल्के सी किसी ने भी एक गलती कर दी, हल्का सा भी स्लो हो गया, एक सेकंड का एक पार्ट भी स्लो हो गया तो कंप्यूटर आगे निकल गया, सो यू कैन नॉट अफोर्ड टू मेक एनी मिस्टेक। और यहां पर आएगा
ये आ गया ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस टू ए बी, ये वाला माइनस वाला जो साइन था अभी यहाँ आएगा माइनस टू इंटू 50 इंटू एक्स, दिस शुड बी इक्वल टू 1300, तो इसको मैं इधर ही ले लूंगा, लेफ्ट हैंड साइड में ले जाता हूँ 1300 को, जब मैं लेफ्ट हैंड साइड में ले जाऊंगा तो इसका साइन चेंज हो जाएगा, यहाँ प्लस था इधर आके माइनस हो जाएगा, और अब आप मैं इसको इक्वेट कर देता हूँ जीरो से। अब इस इक्वेशन को मैं सॉल्व करता हूँ, यहाँ देखिए एक्स स्क्वायर मेरे पास दो जगह है, एक्स स्क्वायर एंड स्क्वायर, इनको मैं ऐड कर देता हूँ, ये बन जाएगा टू एक्स स्क्वायर, और एक्स एक ही है तो ये है माइनस 100x लेकिन कांस्टेंट टर्म में मेरे पास दो टर्म आ रही है 2500 एंड 1300, तो 2500 और माइनस 1300 इनमें से मेरे को मिलेगा 1200, 2500 में से 1300 माइनस हो जाएगा एंड आई गेट 1200, दिस इक्वल टू जीरो। अभी इसमें देखिए सारी इक्वेशन को मैं टू से डिवाइड कर सकता हूँ, उससे मेरे को फैक्टराइजेशन में और आसानी हो जाएगी, तो टू से डिवाइड करके मुझे मिल जाएगा एक्स स्क्वायर, क्योंकि टू से सारी डिवाइड हो रही है, माइनस 50x प्लस 600 इक्वल्स जीरो। अब यहां पर देखिए मुझे, अब जैसे मैंने आपको पहले समझाया था, अब 600 का मुझे फैक्टराइजेशन, इसके फैक्टर्स निकालने हैं, और वो फैक्टर्स इस तरीके के होने चाहिए, प्रोडक्ट तो आ ही जाएगा 600 का, क्योंकि मैं फैक्टर निकाल रहा हूं, उन दो फैक्टर्स का सम माइनस 50 आना चाहिए। देखिए पहले मैं फैक्टर्स निकालता हूं, ये मैं आपको करके इसलिए दिखा रहा हूं कि इस तरीके से आपको आना चाहिए, उसके बाद आपको कुछ जगहों फैक्टर्स निकालने पड़ेंगे, कुछ जगह आपको देख के ही मालूम पड़ जाएगा कि इतने फैक्टर्स हैं। देखिए मैंने मिनिमम टू से स्टार्ट किया था, फिर मैं थ्री पर जा रहा हूँ, यही मेथड होता है, और अब ये फाइव से डिवाइड हो जाएगा, सो मेरे पास फैक्टर्स आ गए टू इंटू टू इंटू टू इंटू थ्री इंटू 5 into 5। अब इनको मेरे को इस तरीके से करना है कि दोनों जो फैक्टर्स हैं वो दोनों स्प्लिट टर्म, अब जो दो लिंगम है वो स्प्लिट टर्म्स, उनका प्रोडक्ट तो आएगा ही आएगा 600, लेकिन उनका सम भी आना चाहिए माइनस 50। पहले तो 50 लाएंगे, फिर हम उसका माइनस साइन भी ले लेंगे, हमारे पास क्या आएगा, हम लेंगे 5 into 3 into 2, ये कितना आ गया 5 into 3 15 into 2 30, एक मेरे पास आ गया 30 और दूसरा क्या आ गया 5 into 2 into 2, एक आ गया 20, तो 30 और 20 का प्रोडक्ट तो आ जाता है 600, वो तो आ गया ठीक है, जैसे मैंने आपको बताया था वो तो फैक्टर्स है तो आ ही जाएगा। अब इनका मेरे को सम इस तरीके से करना है कि इनका सम माइनस, सम का जो कन्वेंशन यहां पर जो साइन आए वो माइनस 50 आए, अब इसलिए मैं इसको प्लस 30 और प्लस 20 तो नहीं ले सकता हूं, प्लस 30 और प्लस 20 तो 50 आ जाएगा लेकिन वो प्लस 50 आएगा, प्लस 30 प्लस 20 इज प्लस 50, लेकिन मुझे चाहिए माइनस 50, इनका प्रोडक्ट तो 600 है लेकिन यहां पर ये प्लस 50 आ जाएगा, सो दिस ऑप्शन इज नॉट पॉसिबल। अब मान लीजिए मैं करता हूं माइनस 30 प्लस 20 तो वो क्या हो जाएगा, वो माइनस 10 बन जाएगा, 30 माइनस 20 करता हूं तो प्लस 10 बन जाएगा, तो बचा मेरे पास क्या,
-30 और -20। जब मैं -30 और -20 को ऐड करूंगा तो आपको एलजेब्रा की प्रॉपर्टी से मालूम है कि जब मैं दो निगेटिव चीजों को ऐड कर रहा हूं तो यहां पर क्या आ जाएगा, अर्थमेटिक में भी यही प्रॉपर्टी लगती है, ये तो हो जाएगा -50। और जब मैं इनका प्रोडक्ट करूंगा तो आपको मालूम है -30 इंटू -20 विल बी इक्वल टू 600, क्योंकि माइनस इंटू माइनस जो होता है वो प्लस हो जाता है। यहां पर कुछ चीजें मैं ऑलरेडी लेके चल रहा हूं, ये सिंपल प्रॉपर्टीज हैं, अगर आपको इसमें कहीं डाउट है तो आप अपनी अलजेब्रा की बुक्स में जो प्रॉपर्टीज हैं और अर्थमेटिक में जो प्रॉपर्टीज हैं उनको दोबारा पढ़िए, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, एसोसिएटिव लॉ, कम्यूटेटिव लॉ, और साइंस में कैसे आएगा ए प्लस बी इज इक्वल टू ए प्लस बी, माइनस ए, प्लस माइनस बी इज इक्वल टू माइनस ए माइनस बी, माइनस माइनस इज प्लस, प्लस माइनस इज माइनस, माइनस प्लस इज लाइक दिस, इनका प्रोडक्ट और इनका सब्ट्रैक्शन, इनका मल्टीप्लीकेशन, इनका डिवीजन, तो वो आपको बहुत उसमें प्रैक्टिस अच्छी रहनी चाहिए। अब आपके पास ये आ गए दो इक्वेशन ऐसे आ गए, x²-30x-20x-600=0। सो इसमें जब मैं कॉमन लूंगा तो ये आ गया x x-30 -20x-30। मैं आपको पहले एक्सप्लेन कर चुका हूँ कैसे करते हैं। अब इसमें आप x-30 कॉमन ले लेंगे, ये x-30 कॉमन ले लिया तो क्या बचा, x-20=0, x-30 x-20=0। अब इसमें से मेरे को दो आंसर मिले, x is 30 and x is 20, अपने आप ही रूट्स निकल के आ गए। इनको रूट्स को अगर आप कंफर्म करोगे तो आप देख सकते हो एक रूट 20 है, इसका स्क्वायर हो जाएगा 400, दूसरा रूट 30 है, इसका स्क्वायर हो गया 900, और इन दोनों का सम करेंगे आप तो हो जाएगा 1300। तो आपकी इक्वेशन सेटिस्फाई हो रही है, यानी कि रूट्स आपके ठीक है। आई होप आपको क्लैरिटी हो रही है, और अगर कहीं क्लैरिटी नहीं होती है तो आप कमेंट सेक्शन में डालिएगा जो डाउट है, तो मैं आपको डाउट क्लियर कर दूंगा। हम देखेंगे और प्रॉब्लम्स। Another word problem. Find two consecutive numbers, sum of whose squares is 85. अब दो consecutive number का मतलब हो गया, मान लीजिए एक number x है तो दूसरा क्या होगा, consecutive मतलब उसके बाद क्या आने वाला, तो बाद क्या आने वाला उसमें एक प्लस ही तो होगा ना, तो हो गया x+1। इसलिए मेरी इक्वेशन एकदम बन गई क्या, x square sum, उनके square का sum कितना है 85। तो immediately equation बन गई हमारी x² + x+1 का होल स्क्वायर इज इक्वल टू 85। अब इसको हम सॉल्व कर लेते हैं तो क्या आ जाएगा, x² + x² + 2x, ये a प्लस बी होल स्क्वायर है तो इसका आएगा a² + b² + 2ab, ये इसको हम कहा a प्लस बी होल स्क्वायर। तो ये कुछ कॉमन फॉर्मूले हैं, जैसे a प्लस बी होल स्क्वायर, a माइनस बी होल स्क्वायर, a प्लस बी होल क्यूब, a माइनस होल बी होल क्यूब, ये आपको बिल्कुल मेमोराइज रहने चाहिए। और ये मेमोराइज कैसे होंगे, जब आप बार बार लिखोगे तो आपको मेमोराइज हो जाएंगे। कहा गया है करत करत अभ्यास के जड़मत होत सुजान, तो अभ्यास करने से तो जो जड़ मत है जिसमें बुद्धि नहीं होती वो भी बुद्धिमान बन जाता है। आप तो सब बच्चे बहुत हाईली इंटेलिजेंट हो, बहुत अच्छे लेवल पे मार्क्स लाते हो, सिर्फ आपको फोकस रखना है और प्रैक्टिस करनी है, और इस बात का ध्यान रखना है कि ओवर कॉन्फिडेंस ना आए। तो अभी क्या हो गया, x² + x² + 2x + 1=85। हमने क्या किया,
इक्वेशन फॉर्मेशन इस तरीके से हमने की, तो हमें मिला 2x² + 2x - ये जब 85 को इस साइड मिलेगा तो -84 0। अब इसको हम 2 से डिवाइड कर देंगे तो ये बन जाता है x² + x - 42 0। अब 42 को आप क्या करेंगे, 42 के आप वही फैक्टर्स बनाएंगे जैसे आपको बताया था, वो करके आपको मिलेंगे वो फैक्टर्स जो हैं उनका मल्टीप्लिकेशन तो आएगा 42, लेकिन उनका एडिशन आना चाहिए 1। तो वो क्लियर कट 7 और 6 आते हैं, 7 × 6 = 42 और 7 - 6 = 1। अब हमें ये देखना 7 - 6 यहाँ पर हमें कौन सा चाहिए, x हमें पॉजिटिव में चाहिए तो हम करेंगे 7x - 6x, ये दो टर्म बनेंगी, तो इन दो टर्म से हमें क्या मिल जाएगा, x मिल जाएगा, इनका मल्टीप्लीकेशन जो आ जाएगा तो 42 आ जाएगा। और अगर आप कंप्लीट लेना चाहोगे तो 42x² आ गया, इसलिए हम बोलते हैं 7 और 6। अब ये आ गया x² का x + 7 - 6x + 7। = 0। अब इसमें से x - 6 x + 7 कॉमन आ जाएगा और x - 6, तो हमें मिलेगा x = 6 और x = - 7। ये दो आंसर्स हैं। अगर x 6 होगा तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो नंबर आएगा 7 आएगा, और अगर x 7 लेते हैं तो, और अगर x - 7 लेते हैं तो जो नंबर्स आएंगे वो -6 और -7 आएंगे। आप नंबर लाइन पर भी अगर आप देखें तो अगर ये 0 है माइनस साइड में जाएंगे -1 -2 -3 -4 -5 -6, और उसका नेक्स्ट नंबर क्या आएगा -7। आई होप इट्स क्लियर टू यू। फिर नेक्स्ट एक और इक्वेशन आ गई, वर्ड प्रॉब्लम में इक्वेशन बनानी पड़ेगी। ट्रेन का लिया है, ट्रेन ट्रेवल 360 किलोमीटर यूनिफॉर्म स्पीड, और स्पीड अगर इसकी 5 किलोमीटर पर आवर ज्यादा होती तो ट्रेन 1 घंटा कम लेती उसी जर्नी के लिए, तो स्पीड ऑफ ट्रेन लीजिए क्या है। हम पहले क्या करेंगे, पहले हम ये सपोज कर लेंगे कि सपोज स्पीड ऑफ ट्रेन इज x किलोमीटर पर आवर। अब ये भी ध्यान रखिएगा आप, कई बार हम लोग ये गलती कर जाते हैं कि जो यूनिट्स हैं यूनिट्स में मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। यूनिट्स चार टाइप की आपको मालूम है, FPS, CGS, MKS एंड इंटरनेशनल सिस्टम। तो जो यूनिट आप यूज कर रहे हैं या जो यूनिट वहां पर दी हुई है उसी के हिसाब से आप, इन्होंने किलोमीटर लेके चले हैं, किलोमीटर पर आवर लेके चले हैं, आपका आंसर भी किलोमीटर पर आवर में ही आना चाहिए। यू कैन नॉट गिव योर आंसर इन मीटर पर आवर। नेक्स्ट इज, जब आप नीचे आंसर लिखेंगे तो आप ऐसे नहीं लिख सकते, फॉर एग्जाम्पल आपने आंसर लिखा, आंसर है 40 किलोमीटर पर आवर, और आपने आंसर लिखा आंसर इज 40, दिस इज ए रॉन्ग आंसर, और यहां पर वो आपके मार्क्स को डिडक्ट करने का उसको पूरा हक है। हालांकि वहां दिया होता है कि इतने मार्क्स डिडक्ट करने हैं, लेकिन अगर आपने यूनिट ही नहीं दी तो टोटल ये सारा जितना आपने सारा किया बहुत बढ़िया तरीके से किया, बहुत ब्यूटीफुली आपने सब कुछ एक्सप्लेन कर दिया, लेकिन क्या आपने यूनिट नहीं डाली, सो दैट डजंट मीन एनीथिंग। फॉर एग्जाम्पल आपसे कुछ पूछा जाएगा आपका वेट कितना है, आप बोलते हैं 50, दैट नॉट एन आंसर। आइदर यू से योर वेट इज 50 kg और योर वेट इज 60 kg और योर वेट इज 70 pounds और 80 pounds, कोई यूनिट आपको बता नहीं पड़ेगी। आपसे पूछा जाएगा आपका टेम्परेचर क्या है, यू से 37, दैट नॉट द राइट आंसर, यू हैव टू से आइदर 37 डिग्री सेल्सियस और सेंटीग्रेड, और यू हैव टू से सो मेनी डिग्री फारेनहाइट। तो यूनिट बनाई इसलिए गई है कि हमें इजीली समझ में आ जाए, और उसी के हिसाब से आप मेजरमेंट भी करते, तो इसलिए ये चीजें छोटी छोटी चीजें हैं, छोटी छोटी चीजों से आपके मार्क्स डिडक्ट हो जाते हैं, इसलिए यूनिट का ध्यान रखिए और आंसर में यूनिट जरूर लिखिए, और वो यूनिट यूज कीजिए जो यूनिट चली है। अब आपने स्टैंडर्ड आपने क्या लिया, x किलोमीटर पर आवर। अब यहाँ पर डिस्टेंस और टाइम का फॉर्मूला लगाएंगे हम,
So distance is equal to velocity or speed into time. तो इसलिए टाइम कितना आएगा, टाइम टी फॉर एग्जांपल टाइम विल बी डिस्टेंस अपॉन स्पीड, डिस्टेंस अपॉन स्पीड. नॉर्मली स्पीड इज अ स्केलर क्वांटिटी, वेलोसिटी इज अ वेक्टर क्वांटिटी, बट हियर इट इज स्केलर बिकॉज देयर इज नो डायरेक्शन, डायरेक्शन इज नॉट गिवन. टाइम, अब हमें टाइम में इसलिए निकालना है कि उन्होंने दिया हमें कि अगर वो 5 किलोमीटर पर आवर फास्टर होता तो उसे टाइम कम लगता, 1 घंटा कम लगता. तो पहले केस में हमने क्या लिया, पहले केस में, एक केस में उसको टाइम कितना लगा, 360 डिवाइडेड बाय एक्स, 360 डिस्टेंस है और एक्स क्या है, स्पीड है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड इज टाइम. दूसरे केस में उसको क्या लगा, 360 डिवाइडेड बाय एक्स प्लस 5. अब देखिए ये ओरिजिनल स्पीड है तो इसमें टाइम ज्यादा लगा और यहां पर स्पीड बढ़ गई, एक्स प्लस 5 हो गई, तो इसमें टाइम कम लगा. इसलिए ज्यादा टाइम में से कम टाइम जब हमने माइनस किया तो कितना फर्क उन्होंने दिया, 1 आवर. तो यहाँ हमने लिख दिया 1. ये इक्वेशन आ गया हमारे पास, 360 डिवाइडेड बाय x माइनस 360 डिवाइडेड बाय x प्लस 5 इज इक्वल टू 1. इसको जब हम सॉल्व करते हैं तो फर्दर यहाँ पर आता है, अगर आप देखेंगे इसको सॉल्व करके देखिएगा, ये आ जाएगा 360x प्लस 1800. यहाँ मैंने सॉल्व नहीं किया इसको, आई वॉन्टेड यू टू सॉल्व इट, लेकिन मैं आपको करके दिखाता हूँ. यहाँ पर थोड़ा डिफिकल्ट पड़ रहा है, मैं दोबारा लिखता हूँ, 360x प्लस 1800 और अगला जिस करूंगा मैं उसमें माइनस 360x, इसको मैं सॉल्व करता हूँ, माइनस 360x दिस इक्वल्स एक्स स्क्वायर प्लस 5x, एक्स छोड़ दीजिए, यहां पर हो जाएगा इस तरीके से. तो जो मैंने पहले लिखा था वो तो रब हो गया, अब इसको मुझे दोबारा लेना पड़ेगा. तो ये आ गया था 360 एक्स प्लस 1800 माइनस 360 एक्स इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर प्लस 5x. अब इसमें आप देखिए 360 ये 0 है, तो 360 और ये 360x और ये 360x ये कैंसिल हो जाते हैं, मेरे पास क्या बचता है, 1800 इक्वल टू एक्स स्क्वायर प्लस 5x. और जब मैं
साइड चेंज कर देता हूं तो मेरे पास इक्वेशन आती है एक्स स्क्वायर प्लस फाइव एक्स माइनस 1800 इक्वल टू जीरो। अब इसमें 1800 को आप उसी मेथड से फैक्टराइजेशन करेंगे और आपके फैक्टर्स सब उसमें से फैक्टर आप इस तरीके से निकालेंगे कि मिडिल टर्म जो है वो कितनी आनी चाहिए, फाइव। तो हमें जो मिडिल टर्म मिलती है, अब इसके जो फैक्टर मिलते हैं वो 45 एंड 40 मिलेंगे। जब आप इसको फैक्टराइजेशन करेंगे जैसे मैंने आपको करके बताया, आप खुद करके देखिएगा, तो आपको ये टर्म मिलेंगे। और तब हम इसको इस तरीके से लिखेंगे एक्स स्क्वायर प्लस 45 एक्स माइनस 40x। तो एक हम 45 लेंगे, दूसरा हम माइनस 40 लेंगे, तो इनका प्रोडक्ट हो गया माइनस 1800 जो यहाँ पर ही आ रहा है, और सम हो गया प्लस 5x। सो क्या मिला हमें, एक्स एक्स प्लस 45 माइनस 40x प्लस 45 इज इक्वल टू जीरो। अब इसमें से हमने कॉमन निकाला विच इज एक्स प्लस 45 और हमें मिला एक्स माइनस 40 इज इक्वल टू जीरो। इससे आंसर क्या है, एक्स इज इक्वल टू माइनस 45 एंड एक्स इज इक्वल टू 40। अब मैंने आपको पहले बताया था, अब यहाँ आंसर माइनस 45 ये हम नहीं ले सकते हैं क्योंकि स्पीड माइनस में नहीं हो सकती। तो स्पीड क्या आई, 40 किलोमीटर पर आवर। अब ये 40 किलोमीटर पर आवर आई, इसको आप लगा के चेक भी कर सकते हो, 360/40 माइनस 360/45। देखिए कितना आता है, ये 9 और ये है 8। तो 9 माइनस 8 इज इक्वल टू 1, वही आ गया 360/x माइनस 360/x प्लस 5 इज इक्वल टू 1। तो आपका आंसर ठीक है। नेक्स्ट स्लाइड में जाएंगे। इसी तरीके से एक टॉय का है, अगर लिस्ट प्राइस टॉय की 2 रुपए कम कर दी जाती है तो एक आदमी 2 टॉय और खरीद सकता है 360 रुपीज में। तो ओरिजिनल प्राइस टॉय का क्या है, मान लीजिए ओरिजिनल प्राइस एक्स है, तो टॉय जो परचेज कर सकते हैं एक्स में कितने आ जाएंगे, 360/x, इतने टॉयज परचेज कर सकता है। लेकिन अगर उसकी प्राइस 2 रुपए कम कर दी जाए, मान यानी कि x माइनस 2 कर दिया है, तो वो 2 टाई और खरीद सकता है। तो 2 टाई और आ गए तो ये यहाँ पर टॉय ज्यादा हो गए, 360/x-2 और माइनस 360/x। तो इसमें आपको क्या मिला, इसमें आप वो 2 टाई और खरीद सकता है, इसलिए इसको इक्वेशन को लिख दिया 360/x-2 माइनस 360/x इक्वल टू 2। अब इसको सॉल्व करने के बाद हमें ये मिलता है 2x² - 4x - 720 = 0, x² - 2x - 360 = 0। तो हमें क्या आया, सम आना चाहिए मिडिल टर्म का जो है, मिडिल टर्म का सम आना चाहिए -2 और प्रोडक्ट आना चाहिए -360। तो जब आप फैक्टर्स करेंगे तो आपको इसमें फैक्टराइजेशन में मिलेंगे -20 और 18। ये 2 फैक्टर्स जब लेंगे आप तो क्या आ जाएगा, इनको प्लस करेंगे तो ये हो जाएगा -2, इनको प्रोडक्ट करेंगे तो ये हो जाएगा -360। इसलिए हमने इसको इस तरीके से लिखा x - 20 x + 18 = x² - 2x - 360 = 0। अब इसको हमने लिखा, इसको आप इस तरीके से लिखेंगे x - x² - 20x प्लस 18x माइनस 360 इज इक्वल टू 0। ये मैंने बीच बीच में कुछ स्टेप स्किप किए हैं, वो इसलिए कि मैं आपको यहाँ पर खुद करके दिखाऊं, लेकिन आपने एग्जाम में इस तरीके से स्टेप स्किप नहीं करने,
पूरा फ्लो बनना चाहिए जिससे एग्जामिनर को कॉपी चेक करने वाले को मालूम पड़े कि आप ठीक तरीके से जा रहे हैं. सो इट बिकम्स एक्स माइनस 20 एक्स स्क्वायर माइनस 2x माइनस 360 को अब आपने इस तरीके से लिख लिया. अब इसमें आप लिखेंगे x x माइनस 20 प्लस 18 x माइनस 20 इज इक्वल टू 0. अब इसमें से x माइनस 20 कॉमन ले लेंगे तो आपको मिलेगा x माइनस 20 इंटू एक्स प्लस 18 इज 0. तो x इज इक्वल टू 18 एंड माइनस 20 एंड माइनस 18. अब प्राइस नेगेटिव नहीं हो सकती इसलिए आंसर इज 20. अब इसका मतलब उसका ओरिजिनल प्राइस टॉय का 20 था. अगर टॉय का ओरिजिनल प्राइस 20 था तो 20 से वो कितने टॉय खरीद सकता था? 360/20. और जब प्राइस आपने 2 रुपए कम कर दिया तो प्राइस रह गया 360. अब ये हो गया 18. तो आपको ये एक्चुअली उल्टे तरीके से लिखना चाहिए. ये आ जाएगा, ये अब हो गया 18, ये हो गया माइनस 20, तो ये हो गया माइनस 2. ये माइनस 2 इसलिए आया क्योंकि मैंने 360/x को मैंने पहले लिखा और 360/x माइनस 2 को मैंने बाद में लिखा. अगर आप इसको इस तरीके से लिखेंगे जो लिखना चाहिए, 360 डिवाइडेड बाई 18 माइनस 360 डिवाइडेड बाई 20, तो ये कितना हो जाएगा? 360 डिवाइडेड बाई 18 आएगा 20 और ये आएगा माइनस 18. दिस इज इक्वल टू 2. नेक्स्ट प्रॉब्लम देखते हैं. ये एक ज्योमेट्री की प्रॉब्लम है. इसमें एक ट्रायंगल का डिटेल है और निकालना है डायमेंशन ऑफ ट्रायंगल. इट इज राइट एंगल ट्रायंगल. सो राइट एंगल ट्रायंगल में पाइथागोरस थ्योरम भी लगती है और राइट एंगल ट्रायंगल का एरिया इज इक्वल टू 1/2 बी इंटू एच, 1/2 बेस इंटू हाइट. तो उन्होंने बेस दिया है कि बेस का जो लेंथ है वो एल्टीट्यूड या हाइट के लेंथ से, हाइट से 10 सेंटीमीटर ज्यादा है. यहां मैंने इसकी डायमेंशन जो आंसर आया वो लिखा हुआ है. तो लेट द बेस इज इक्वल टू एक्स एक्स. सो एल्टीट्यूड विल बिकम एक्स माइनस 10. एल्टीट्यूड बेस से 10 सेंटीमीटर ज्यादा है तो एक्स माइनस 10 हो गया. अब ये वैल्यूज हम इस फॉर्मूले में लगा देंगे एरिया, क्योंकि एरिया दिया हुआ है 600 स्क्वायर सेंटीमीटर. तो 1/2 इंटू बेस इंटू हाइट इज इक्वल टू 600, 1/2 एक्स इंटू एक्स माइनस 10 इज इक्वल टू 600. अब इस इक्वेशन को हम ओपन करेंगे तो वी गेट एक्स स्क्वायर माइनस 10x और ये 2 को हम उस साइड में ले जाएंगे. इट बिकम्स एक्स माइनस 10x इज इक्वल टू 1200 और एक्स स्क्वायर माइनस 10x माइनस 1200 इज इक्वल टू 0. अब हमें 1200 का फैक्टर्स निकालने हैं जिससे कि उसका प्रोडक्ट आए 1200. और फैक्टर्स इस तरीके से हो कि मिडिल टर्म का जो सम है वो माइनस 10 आए. तो फैक्टर्स हम लेंगे माइनस 40 एंड 10. इनको जब आप ऐड करोगे तो सम आएगा, सॉरी माइनस 40 एंड 30 लेंगे हम, तो जब आप इनको ऐड करोगे तो सम आएगा माइनस 10 और जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो प्रोडक्ट आएगा माइनस 1200.
सो फाइनली हमारे डायमेंशन ये इक्वेशन इस तरीके से x स्क्वायर माइनस 40x प्लस 30x माइनस 1200 ऑन फाइनल सॉल्विंग वी गेट x इज माइनस 30 एंड x इज 40. डायमेंशन नेगेटिव नहीं हो सकती है इसलिए हम लेंगे x इज इक्वल टू 40. अब पाइथागोरस थ्योरम निकाल के हमारे पास स्पेस आ गया 40, तो एटीट्यूड कितना हो गया 30. अब पाइथागोरस थ्योरम लगा के हम इसमें हाइपोटेन्यूज स्क्वायर इज इक्वल टू बेस स्क्वायर प्लस एटीट्यूड स्क्वायर. सो हाइपोटेन्यूज इक्वल टू अंडर रूट ऑफ बेस स्क्वायर प्लस हाइट स्क्वायर. सो इट बिकम्स 50 सेंटीमीटर. सो आंसर आ गया बेस 40, एटीट्यूड 30 एंड हाइपोटेन्यूज 50 सेंटीमीटर. दिस वॉज द आंसर दैट दे वर आस्किंग. एक और ज्योमेट्री के बेस प्रॉब्लम. आपको मालूम है एक रेक्टेंगल अगर है तो रेक्टेंगल का एरिया कितना होता है. रेक्टेंगल की आपको ये भी मालूम है कि उसकी प्रॉपर्टीज क्या होती हैं, उसकी लेंथ, सॉरी लेंथ जो है उसकी आमने सामने की जो साइड्स हैं अपोजिट साइड्स दे आर इक्वल लेंथ में भी और ब्रेथ में भी. सपोजिंग ब्रेथ इज एक्स. अब लेंथ इन्होंने दी है ट्वाइस ऑफ द ब्रेथ. तो ब्रेथ विल बी इफ ब्रेथ इज एक्स देन लेंथ बिकम्स 2x. ब्रेथ इज एक्स सो लेंथ बिकम्स 2x. अब इसको हम दिया है इनका मल्टीप्लीकेशन में एरिया जो है कितना. एरिया कितना होता है लेंथ इंटू ब्रेथ. तो 2x इंटू एक्स इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर. इट्स गिवन एज 450. तो 2x स्क्वायर इज इक्वल टू 450. सो x स्क्वायर इज 225. एक्स वी गेट एज अंडर रूट ऑफ 225 विच इज प्लस माइनस 15. अगेन सिंस डायमेंशन कैन नॉट बी नेगेटिव सो ब्रेथ इज 15 एंड लेंथ इज ट्वाइस ऑफ दैट इज 30 मीटर. 15 मीटर एंड 30 मीटर पार्क की ये डायमेंशन आ गई. अभी एक और इक्वेशन ली है यहां पर फैक्टराइजेशन से सॉल्व करना है. मैंने और भी दिए हैं इसमें ये यही इक्वेशन. हम अब जब हम कंप्लीटिंग स्क्वायर और क्वाड्रेटिक फॉर्मूला से करेंगे तब भी इस इक्वेशन को ले लेंगे हम. तो अभी इसको 6 स्क्वायर माइनस 27 एक्स प्लस 30 को हम रीराइट करते हैं. कैसे मिडिल टर्म को स्प्लिट कर रहे हैं हम. मिडिल टर्म कितनी है माइनस 27 और प्रोडक्ट कितना है कोएफिशिएंट ऑफ हाईएस्ट टर्म और कांस्टेंट का 6 इंटू 30 यानी कि 180. अब 180 को जब आप फैक्टराइजेशन करेंगे इस तरीके से करना है कि आपको क्या मिले प्रोडक्ट मिले 180 आएगा ही और ये जो आपका सम आए वो आए 27. तो हम 15 और 12 जब आप ये फैक्टर्स निकालेंगे तो आपको मिलेंगे 15 और 12. लेकिन अब 15 और 12 को हमने देखना है इस तरीके से बनाना है कि उसका सम माइनस 27 आए. अगर आप प्लस 15 प्लस 12 लेते हैं तो हो जाएगा सम प्लस 27. प्रोडक्ट तो वही आएगा 180 लेकिन ये गलत हो जाएगा. अगर माइनस 15 और प्लस 12 लेते हैं तो सम आ जाएगा माइनस 3 वो भी गलत हो जाएगा. प्लस 15 और माइनस 12 लेना पड़ेगा तो आएगा प्लस 3 तो वो भी सॉल्यूशन नहीं चलेगा. तो हमें क्या लेंगे हम क्योंकि 27 चाहिए तो माइनस में तो हम लेंगे माइनस 15 और माइनस 12. अब इनका सम तो आ गया माइनस 27 और प्रोडक्ट आ गया 180 क्योंकि माइनस माइनस है प्रोडक्ट में प्लस हो जाएगा.
अभी हमें ये मिल गया 6² - 15x - 12x + 30 = 0। अब सॉल्व करने के बाद हमें मिला 2x - 5 - 3x - 6 = 0, जिसे हमें मिला 2x = 5 और x = 5/2, 3x = 6 और x = 2। तो रूट्स आ गए 2 और 5/2। अब इसको आप को टास्क देता हूँ कि आप जब करेंगे तो आपको क्रॉस चेक भी करना। अब इसके नेक्स्ट मैंने कुछ आपको क्वेश्चन दिए हैं प्रैक्टिस के लिए, आप इनको करिए और अगर आपको कोई डाउट आता है तो आपको कमेंट सेक्शन में डालिए, तो मैं आपको हिंट दूंगा जिससे कि आप इसको सॉल्व कर सकें। तो कुछ टिप्स मैं आपको दे रहा हूँ। पहले तो आप मैथमेटिक्स में साइंस में कंसेप्ट को अंडरस्टैंड करो, क्रैम करो। अब जब आप एग्जाम कर रहे हो या असेसमेंट कर रहे हो या टेस्ट कर रहे हो या वैसे कोई क्वेश्चन करके देख रहे हो, तो पहले ऊपर से इतना समझ लो क्या करें और इंस्ट्रक्शन क्या है वो जरूरी है। यूनिट्स का ध्यान रखें, जैसे मैंने आपको पहले बताया, नहीं तो यूनिट्स की वजह से मार्क्स कट जाते हैं। और मार्क्स आपको मैथ में 100% का ही एम रखना चाहिए। ये नहीं कि मेरा हाफ मार्क कट गया तो क्या फर्क पड़ गया, यू मस्ट एम फॉर 100%, 100 out of 100। क्वेश्चन को खुद ही सॉल्व करिए, रीड मत करिए, प्रैक्टिस प्रैक्टिस एंड प्रैक्टिस और हंड्रेड्स ऑफ क्वेश्चंस करिए, फिर आप बड़े आराम से करते ही चले जाएंगे। जब आप प्रैक्टिस करोगे तो आप देखोगे बाद में आपकी स्पीड अपने आप बढ़ती चली जाएगी, ऑटोमेटिकली सब कुछ होता जाएगा, ऑटोमेटिकली वो आपके ब्रेन में इम्बाइब हो जाएगा अपने आप ही। जैसे मान लीजिए आप मोटरसाइकिल चलाते हैं या कार चलाते हैं, शुरू में तो आपको ध्यान रखना पड़ता है ना कि अब आपने की लगानी है, अब आपने उसको स्टार्ट करना है, अब आपने उसको फर्स्ट गियर में डालना है, एक्सीलेटर छोड़ना है, हर चीज पर ध्यान रखना पड़ता है। कार है तो स्टीयरिंग ऐसे है, फर्स्ट गियर में जा रही है, थोड़ी धीरे गाड़ी आगे बढ़ेगी। करते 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 जब आप अच्छे ड्राइवर बन जाते हैं तो आप ये नहीं देखते कि फर्स्ट गियर कहाँ है, सेकेंड गियर कहाँ है, थर्ड गियर कहाँ है, फोर्थ गियर कहाँ है, सब कुछ आप ऑटोमेटिक करते रहते हैं। तो ये क्वेश्चन भी जब आप प्रैक्टिस हो जाएगी तो सब कुछ आप ऑटोमेटिक करते रहो। लेकिन स्टेप्स को जंप मत करिए, स्टेप्स को जंप करने से अगर गलती हो गई तो फिर उस गलती का जो रिपरकशन है वो बहुत खराब हो जाता है, सो डोंट डू दैट। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको टॉपिक समझ भी आया और आपने इससे कुछ सीखा। इसको लाइक करिए, कमेंट सेक्शन में जाके शेयर करिए अपनी फीडबैक, और कोई डाउट्स हैं तो डालिए, और सब्सक्राइब करिए वीडियो को, क्योंकि मैं आप और वीडियोस भी डालता रहूँगा तो सब्सक्रिप्शन से आपको मालूम पड़ जाएगा। थैंक यू एंड वी स्टॉप हियर, बाय।